हेलो फ्रेंड्स, मैं डॉक्टर स्वाति आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ मेरे चैनल पर। आशा करती हूँ आप अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज हम बात करेंगे एलर्जिक राइनाइटिस के बारे में, जिसको हम हे फीवर भी कहते हैं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे कि एलर्जिक राइनाइटिस क्या होता है, किस वजह से होता है, इसके क्या क्या साइंस एंड सिम्टम्स हैं और इसको हम होम्योपैथी से कैसे मैनेज कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एलर्जिक राइनाइटिस, जैसे कि इसका नाम है एलर्जिक राइनाइटिस। राइनी मतलब होता है नोज, आइटिस मतलब इन्फ्लेमेशन। तो जो आपकी नेजल म्यूकोजा होती है, मतलब नाक की जो अंदर की लाइनिंग होती है, उसका जब इन्फ्लेमेशन या फिर इरिटेशन हो जाता है, उसको हम कहते हैं एलर्जिक राइनाइटिस। इसको हे फीवर भी कहा जाता है। ये क्यों होता है? ऐसे एयर में कुछ एलर्जेंस होते हैं जिसकी वजह से आपकी नेजल म्यूकोजा इरिटेट होती है, उसकी वजह से आपको एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम हो जाती है। ये दो तरीके के होते हैं, सीजनल एंड पेरिनियल। पेरिनियल जो होता है क्रॉनिक होता है, और सीजनल जो होता है वो सीजन जब चेंज होगा। बेसिकली ये स्प्रिंग सीजन में आपको दिखता है, जब एयर में बहुत सारे पॉलेंस, हे, ये पेड़ से झड़ते हैं, पॉलेंस हो गया, हे हो गया, ग्रास, वीड्स, तो इसकी वजह से आपको जब एलर्जी होती है तो ये सीजनल राइनाइटिस कहा जाता है। इसमें कई बार बहुत माइल्ड सिम्टम आते हैं, ज़रूरी नहीं ट्रीटमेंट ज़रूरी हो, क्योंकि सीजन जैसे चेंज होता है तो ये खुद सबसाइड हो जाते हैं। लेकिन जब पेरिनियल मतलब क्रॉनिक राइनाइटिस जो है, इसमें जो फैक्टर्स होते हैं वो आपके इंडोर मतलब आपके घर में ही, जैसे आपको डस्ट से एलर्जी है, अगर आपके पास पेट्स हैं तो एनिमल हेयर से भी किसी को ये प्रॉब्लम हो सकती है। एनिमल डैंडर से, एनिमल डैंडर क्या होता है? जैसे कि आपके सर में डैंड्रफ होती है, ऐसे ही एनिमल्स की बॉडी में से एक वाइट फ्लेकी सब्सटेंस जो है वो झड़ता है। वो आंखों से देखना बहुत मुश्किल होता है, लेकिन उसकी वजह से आपको ये एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये जो इंडोर कॉज हैं पूरे साल आपके घर में प्रॉब्लम रहती है, तो इसलिए ये आपको राइनाइटिस की प्रॉब्लम पूरे साल चल सकती है। तो इसमें आपको ट्रीटमेंट की ज़रूरत होती है। ये जो है टाइप 1 हाइपर सेंसिटिविटी रिएक्शन होता है एलर्जिक राइनाइटिस। ये इसमें सिम्टम्स क्या क्या आते हैं? इसके सिम्टम्स और कॉमन कोल्ड के सिम्टम्स लगभग सेम ही होते हैं। बस ये है कि आपको ये तब होंगे जब आप ऐसे इन्वायरमेंट में जा रहे हैं या फिर ऐसी किसी चीज़ के कांटेक्ट में आ रहे हैं जो कि आपको ये ट्रिगर करती हैं एलर्जी, तो आपको ये सारे सिम्टम्स देखने के लिए मिलेंगे। जैसे कि रनी नोज मतलब नाक से पानी बहना, आँखों से पानी बहना, आँखों का लाल हो जाना, खांसी आना, फ्रीक्वेंट हेडेक, बहुत ज़्यादा हेडेक मतलब जल्दी जल्दी हेडेक रहना, फिर फैटीग मतलब थकावट लगना। अगर ये बहुत क्रॉनिक है मतलब बहुत लंबे टाइम से है, तो आपको डार्क सर्कल की भी प्रॉब्लम हो सकती है। फिर कई बार ब्लॉक नोज मतलब नाक बंद भी हो सकती है, कंजेशन लग सकता है नाक में। तो ये कुछ सिम्टम है जो कि खांसी की दिक्कत भी हो सकती है। तो ये कुछ सिम्टम है जो हे फीवर कवर करता है। तो इसका ये होता कैसे है? हमारी बॉडी में जब बॉडी कांटेक्ट में आती है एलर्जन के, तो वो एक केमिकल प्रोड्यूस करती है जिसको हम कहते हैं हिस्टामाइन। ये हमारी बॉडी को, वैसे ये नॉर्मल होता है, प्रोटेक्ट करता है हमारी बॉडी को एलर्जी से, लेकिन जब इसके लेवल राइज हो जाते हैं किसी वजह से, तो ये हमारी बॉडी में एलर्जिक रिएक्शन कॉज करता है और वो एलर्जिक राइनाइटिस भी कॉज करता है। अब इसका ट्रीटमेंट क्यों ज़रूरी है? जो सीजनल राइनाइटिस है उसका तो ये है कि माइल्ड सिम्टम आते हैं और सीजन के साथ साथ उसकी प्रॉब्लम सबसाइड भी हो जाती है। लेकिन क्रॉनिक केसेस में जब आपको पूरे साल ये प्रॉब्लम रहती है, तो ये कुछ कॉम्प्लिकेशंस कॉज कर सकता है आपको, जैसे कि नेजल पॉलिप की दिक्कत कर सकता है, साइनोसाइटिस की प्रॉब्लम कर सकता है, या फिर ईयर इन्फेक्शन, मिडल ईयर का इन्फेक्शन कॉज कर सकता है। तो इसकी ट्रीटमेंट बहुत ज़रूरी होती है। तो आज मैं आपको क्रॉनिक राइनाइटिस का, पेरिनियल राइनाइटिस जो होता है, जो बहुत सालों से आपको इसकी प्रॉब्लम हो रही हो, उसके लिए एक बहुत ही अच्छी मेडिसिन बताऊंगी जिसका नाम है सैंग्विनेरिया कैनेडेंसिस। ये बेहतरीन मेडिसिन है आपकी एलर्जिक राइनाइटिस, अगर आपको क्रॉनिक एलर्जिक राइनाइटिस है। इसमें जो सिम्टम्स हैं, आपको फ्रीक्वेंट छींकें, मतलब आप अगर ऐसी चीज़ के कांटेक्ट में आते हैं तो आपको एकदम बहुत छींकें आएंगी और आपकी नाक बहने लगेगी। तो ये सिम्टम बहुत अच्छे से कवर करती है।
दूसरा सिम्टम, अगर आपको नेज़ल पॉलिप की दिक्कत हो गई है और आपकी नेज़ल मिकोजा में इरिटेशन हो रही है, ड्राइनेस लगती है, तो ये बहुत अच्छा सा सिम्टम कवर करती है। दूसरा, आपके में अगर डिस्चार्ज आ रहा है नाक से जो कि ऑफेंसिव है, प्रोफ्यूज है और ऑफेंसिव डिस्चार्ज है, मतलब उसमें से स्मेल आ रही है, तो ये बहुत अच्छी मेडिसिन है सैंग्यूनेरिया कैनेडेंसिस। इसको लेना कैसे है? इसको आप टिंचर फॉर्म में भी ले सकते हैं और 30 पोटेंसी में भी ले सकते हैं। अब टिंचर फॉर्म में अगर आप इसको ले रहे हैं तो उसकी 10 बूंदें लेंगे आधे कप पानी में, दिन में 4 बारी, सुबह, दोपहर, शाम को और रात को। और अगर आप इसकी 30 पोटेंसी ले रहे हैं तो इसकी 1 से 2 बूंदें लेंगे 1 चम्मच पानी में, दिन में 4 बारी, सुबह, दोपहर, शाम को, रात को। अगर आप एलर्जिक राइनाइटिस की प्रॉब्लम से बहुत टाइम से परेशान हैं तो आप ये मेडिसिन ज़रूर लेके देखें। इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चंस हों आपके तो आप मुझसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में, उसका जवाब आपको ज़रूर मिलेगा। आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो। मेरे साथ जुड़े रहने के लिए शुक्रिया।